अगर तुम भी जंगल में घूमने गई हो और ऐसी आवाजें सुनाई दे तो जितना जल्दी हो सके वहां से भाग जाना, वरना ये आपकी जान भी ले सकती है और मजे भी। जैसे ही आवाज सुनो, ये आवाज सुनने के बाद जितना जल्दी हो सके वहां से भाग जाना, खाने पीने की चीज को वहीं पे फेंक के, और किसी ऊंचे पेड़ पर चढ़ जाना, क्योंकि एक बेरहम हिप्पो की आवाज है जो अपने शिकारी को बहुत ही बेरहमी से मारता है और कभी नहीं छोड़ता। नंबर 2, पहले आप ये आवाज सुनो। नहीं, अगर नहीं सुनाई दिया तो थोड़ा सा वॉल्यूम को बढ़ाओ, क्योंकि ये आवाज हमेशा रहस्यमय होती है जो कोई भी नहीं जानता। ये आज तक रहस्यमय बनी हुई है।